Hey guys, welcome to Oda class where we have better teacher for your better future. So our today's topic is basics of electricity. So before starting, let me introduce myself first. So my name is Himanshu Rai Jain and I've done my BTech from Birla Institute of Technology. I have a teaching experience of 5+ years and my method of teaching is very simple. I take day-to-day life examples and I connect all the concepts with those examples. In that way, you not only get the concepts, but also the application part. Why? See, physics is what? Study of nature, or you can say study of universe. Whatever is in the surroundings, you can explain using physics. So physics is very important subject where you can apply it in day-to-day life. That will be very important, right? Moreover, you can see the credentials. 150 students are currently studying in IIT and 250 students have cracked Science Olympiad. And lastly, I love to do trekking and hiking. This is a picture from Kashmir. Now let's get started without wasting the time. So here our session flow will be, first of all, we're going to talk about introduction to electricity. Like what really this electricity is and which scientist helped us to bring it to your house. See, there was lots of opposition to this electricity. Okay, and eventually things become normal and safe. And ultimately, we allowed it to our houses. And then we're going to talk about electric cell. What is this electric cell? You must have seen this electric cell in your remote or in the wall clock. It is basically the source of electricity. We're going to talk about that. And then lastly, we're going to see how to combine these cells. Is it a rule there or we can just randomly connect it? So one by one, we're going to talk about this. We're going to talk one law of nature also, which is very, very important. And we're going to use that to combine the cells. So this is a very important chapter. This is not coming here. It will be very important. This is just 6th, 7th, 8th, 9th, 10th. It is not important. When you go to 11th, 12th standard, there is a very big weightage. Hai. Like 12th standard, 60% of it is based on electricity. So this is a very important chapter in physics. So let's get started. Now, it will be useless to study electricity without talking about this person. So here is the scientist, my favorite scientist. His name is Nikola Tesla. What he is trying to say? He is saying that no free energy device will ever be allowed to reach the market. What does this mean? Like, this scientist is basically responsible for whatever electricity is coming to your house. And what he wanted to do, he wanted to give it to you free. But there was lots of business people, capitalist people who had opposition to that. Okay. And ultimately, wo log jeet gaye and we are paying for the electricity. Okay. So what he did was he invented AC, which is like alternating current. And 100% of the electricity that is coming to your house is alternating current. So this is the person responsible for whatever electricity that you are getting in the house. So, jo bhi electricity aaj use kar rahe hain, wo iske karan hai. This scientist, he is one of the greatest genius. What more we can talk about this? Like, imagine your life without electricity. You will be like early man time. Or jab raat hoti thi, apan kya karte the? So jaate the, ya fir gas ka lamp start karte the. Ultimately, what happened? Electricity used hui kahan pe? Lighting ke liye. Ultimately, फिर fans आए, फिर और electrical appliances बनते गए ऐसे, ठीक है? तो first क्या था? Electricity, okay? और उसका importance कहाँ कहाँ है? हर जगह है. Let me take an example. Look here, my specs or my shirt, it's also dependent on electricity. How? See, ultimately these are produced where? In the industries, right? And industries have machines which are running on electricity. So whatever we are using in day-to-day life ultimately depends directly or indirectly on electricity. Now we can talk more about this person. He has invented AC, mostly the electricity, whatever you are getting in your house. Then he invented wireless communication. Okay, wireless communication is very important in today's world. So basically this was the person who led to the invention. And one more important point. Like, जब भी घर पे पानी खत्म हो जाता है, तो आप क्या करते हैं? मम्मी मोटर चला दो, right? So that motor was invented by this person. So you can see how genius this guy was. So I hope you are understanding
why he is one of the greatest genius and why you need to learn more about this person if you are interested in science. So now let's move on. Let's talk more about electricity. What really this electricity is. Like whenever, jab bhi electricity move kar rahi hai wire ke through, to hota kya hai wo? Kya move kar raha hota hai? Ultimately charges move kar rahe hota hai. So charges are of two types. What does this mean? Two types. So wherever you go in the universe, jahan bhi jaoge aap universe mein, aapko hamesha do type ke charges milenge. To jo opposite the, प्लस माइनस, इसीलिए हम इनका नाम प्लस माइनस रखा. ये कोई रूल नहीं है कि हाँ इनका नाम जरूरी प्लस माइनस रखना है. आप नॉर्थ साउथ भी रख सकते थे, बट सिंस दे आर ऑपोजिट, दैट्स व्हाई वी कॉल्ड इट प्लस माइनस, पॉजिटिव नेगेटिव. सो इन द एंटायर यूनिवर्स टू टाइप्स ऑफ चार्जेस, टू टाइप्स ऑफ चार्ज आर अवेलेबल. ओके, आई होप दिस इज क्लियर टू यू व्हाई दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. सो नाउ what does this mean, like two charges are available only? Like if you go to Mars, if you go to different galaxy, different planet, you will find only two types of charges. There won't be any third kind. Okay, so that's why learning physics on planet Earth will be helpful if you are going to different planets. But let's say talk about different subjects, like other subjects. Let's say English, Hindi, Urdu. Ye kya hai? Regional languages hai. आप मलयालम पढ़े या तमिल पढ़े, पंजाबी पढ़े, ये क्या है कि एक स्टेट से दूसरी स्टेट में काम नहीं आएगी. बट यहां पे जब अपन फिजिक्स पढ़ रहे हैं तो अल्टीमेटली वो हर जगह यूनिवर्स में काम आएगी, बिकॉज इट्स सेम, बिकॉज स्टडी ऑफ नेचर इज फिजिक्स. सो इन द एंटायर यूनिवर्स टू टाइप्स ऑफ चार्जेस आर अवेलेबल. ओके, प्लस माइनस, पॉजिटिव नेगेटिव. ऑपोजिट थे इसलिए अपन ने इनका नाम प्लस माइनस रखा. यू कुड हैव नेम्ड समथिंग एल्स आल्सो, कुछ फर्क नहीं पड़ता. नाउ लेट्स मूव ऑन, लेट्स टॉक अबाउट लॉ ऑफ नेचर. लुक ऑन द स्क्रीन व्हाट इट इज ट्राइंग टू से. ये कह रहा है कि अगर प्लस प्लस को लाएंगे तो ये रिपेल हो रहा है. ये मतलब क्या हुआ रिपेल का? और या फिर माइनस माइनस को ला रहे हैं तो वो भी रिपेल हो रहा है. पर जब मैं प्लस माइनस को ला रहा हूं तो वो एकदम अट्रैक्ट कर रहे हैं. तो आपने ये कहावत सुनी होगी, बहुत बार पेरेंट्स ये कहावत देते हैं कि ऑपोजिट अट्रैक्ट्स. जब भी कोई शादी होती है तो एक लड़का लड़की होता है तो उसमें बोलते हैं ना कि ये दोनों ऑपोजिट है, तो पेरेंट्स बोलते हैं कि हाँ ऑपोजिट तो अट्रैक्ट करता है. तो वो कहावत यहीं से ही आई है कि ऑपोजिट अट्रैक्ट्स. सो यहाँ पे यूनिवर्स में दो टाइप के चार्जेस हैं, प्लस माइनस, प्लस प्लस रिपेल, माइनस माइनस रिपेल, एंड प्लस माइनस अट्रैक्ट्स. सो अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट एंड लाइक चार्जेस रिपेल, दिस इज लॉ ऑफ नेचर. ये क्यों होता है हमको नहीं मालूम है, बट ऐसा होता है और ऐसा हर जगह होता है. तो इसलिए ह्यूमंस ने इसको एक लॉ बना दिया कि ये लॉ ऑफ यूनिवर्स है, दो तरह के चार्जेस हैं और ये कैसे बिहेव करते हैं. अब देखो इसमें क्या हो रहा है, जब प्लस प्लस एक दूसरे के पास आने की कोशिश कर रहे हैं, दे आर रिपेल्ड, दे आर नॉट इवन टचिंग इट. ओके, बट वेन प्लस एंड माइनस कम्स, so what happens here, attraction happens. attraction का मतलब क्या हुआ, एक साथ मिलजुल के रहेंगे, साथ में वर्क करेंगे. बट जब लाइक चार्जेस आते हैं तो वो एक दूसरे के साथ ऑपोजिट वर्क करते हैं, एकदम अगेंस्ट. जैसे कि आपने महाभारत या रामायण में वो देखा होगा, जब वॉर होती है तो एक एरो यहां से आया, एक एरो यहां से आया. जब दोनों सेम होते हैं तभी तो खत्म होते हैं, राइट? तो मान लो एक पावरफुल पर्सन ने एक एरो छोड़ा, उसने सेम टाइप का एरो छोड़ा, तो दोनों इक्वल होंगे तभी वो काटेंगे एक दूसरे को. तो सेम वे हियर आल्सो, लाइक चार्जेस रिपेल, अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट. दिस इज लॉ ऑफ नेचर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ लुक हियर, दिस इज द क्वेश्चन. इफ यू थिंक ए इज द आंसर, इन द यूट्यूब कमेंट सेक्शन यू कैन पोस्ट योर आंसर ए बी लाइक दैट. नाउ व्हाट इट इज सेइंग इज, अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट and like charges repel. So what does it mean when plus minus comes? So what's happening here, they are unlike. Jab opposite, parents kya bolte the, opposite hai to attract, saath mein rahenge. But jab like wale aate hain to wo repel karte hain. To maan lo agar yahan pe plus plus aata hai to yahan pe bhi against, ki nahi hum saath mein nahi rahenge. Aur maan lo minus minus aata hai, same against. बट जब प्लस माइनस आता है तो यहां पे होती है अट्रैक्शन.
और यहां पे क्या होता है, वर्क टुगेदर, सॉरी फॉर दैट, ओके, यस, सो कमिंग टू दिस, सो दिस इज एब्सोल्यूटली अ ट्रू स्टेटमेंट. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नाउ रीड हियर, टू अनलाइक चार्जेस. अब फिजिक्स के क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट किया जाता है, मतलब आप दूसरे दूसरे सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन अटेम्प्ट करते होंगे, पढ़ा लिख दिया, पर फिजिक्स में एक ट्रिक होती है, बहुत ईजी ट्रिक है. कैसे किया जाता है, जैसे ही क्वेश्चन पढ़ा उसका एक थोड़ा सा डायग्राम बना लो, लाइक आई विल ड्रॉ फॉर दिस वन. नाउ इट इज रिटन टू अनलाइक चार्जेस, तो यहां पे मैंने क्या किया, टू अनलाइक चार्जेस ड्रॉ कर लिए, प्लस माइनस, अनलाइक, डिफरेंट, राइट. नाउ विच आर नियर विल हैव मोर अट्रैक्शन, तो इसने बोला कि एक प्लस माइनस है, दो एक साथ मतलब पास में है, तो यहां पे क्या होगा, अट्रैक्शन ज्यादा होगी या कम होगी, सोचो. फिर सेकेंड इसमें बोल रहा है कि अट्रैक्शन ज्यादा होगी एज कंपेयर टू टू अनलाइक चार्जेस, तो यहां पे बोला कि टू अनलाइक चार्जेस है बट वो लोग फार हैं एक दूसरे के, तो मैंने फिर से ड्रॉ कर दिया प्लस माइनस, तो यहां पे क्या हुआ, ये है फार, तो सोचो किस में ज्यादा अट्रैक्शन होगी, नियर वाले में या दूर वाले में, कैसे इसको डे टू डे लाइफ एग्जाम्पल से कनेक्ट किया जाए, सोचो. अब जैसे आपने, सर्दी हो जाती है, अपन बॉन फायर करते हैं तो हर कोई आग के पास आने की कोशिश करता है, जैसे आप हिमालयन रीजन में रहे, अभी स्नोफॉल हो रही है, तो वहां पे क्या होता है, रात में एकदम वुड जला लेते हैं, तो लोग आ जाते हैं पास में. तो अगर जो चीजें पास में होती हैं, एक दूसरे का इन्फ्लुएंस ज्यादा होता है एज कंपेयर टू व्हेन यू आर फार. तो जब मैंने फायर बनाई तो एक आदमी जो था पास में खड़ा है ए, और एक खड़ा है दूर, किसको अब ज्यादा हीट मिलेगी, गर्मी मिलेगी, यू कैन टेल इन द कमेंट सेक्शन. सो आई विल बी चेकिंग द कमेंट्स आफ्टर द क्लास. सो बेसिकली जब वो नियर होता है तो अट्रैक्शन ज्यादा होता है, इंक्रीज, ओके, एज कंपेयर टू व्हेन दे आर फार. ये आप डे टू डे लाइफ एग्जांपल से कनेक्ट कर सकते हैं. तो ये जब आप आगे जाएंगे 11, 12 स्टैंडर्ड में, इसका एक आप लॉ पढ़ेंगे, ठीक है, पर ये कॉमन सेंस से भी सेम चीज ही है ना, जब पास में दो चीजें होती है तो एक दूसरे का इन्फ्लुएंस ज्यादा होता है एज कंपेयर टू व्हेन दे आर फार, राइट. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. ओके, सो हियर नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इन्वेंटेड इलेक्ट्रिसिटी, लाइक हियर इफ आई राइट अ क्वेश्चन, हु इन्वेंटेड इलेक्ट्रिसिटी, तो कुछ लोग बोलेंगे टेस्ला, एडिसन, आइंस्टाइन, बट आंसर इसका है इलेक्ट्रिसिटी वॉज डिस्कवर्ड, नॉट इन्वेंटेड. इसका मतलब क्या हुआ, इन्वेंशन, डिस्कवरी, क्या मतलब, इन्वेंशन वो चीज होती है जो मैन मेड होती है, ठीक है, जो मतलब ह्यूमंस ने क्रिएट की, जैसे आपकी स्पेक्स हो गई, ये पेन हो गया, ये मैन मेड है, मोबाइल फोन, लैपटॉप, एसी, रेफ्रिजरेटर, जो भी चीजें मैन मेड होती है उसको अपन बोलते हैं इन्वेंट किया इसने कुछ नया, बट वो इन्वेंशन भी साइंस के लॉज के अकॉर्डिंग होती है, यानी कि मैंने एक नया लॉ ही क्रिएट कर दिया. हर चीज जो भी ह्यूमंस करते हैं वो अकॉर्डिंग टू लॉज ऑफ नेचर होती है, वो हम ब्रेक कभी नहीं कर सकते, ठीक है. अब मैं चाहूं कि प्लस प्लस को मैं अट्रैक्ट करवा दूं, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है. जो भी चीजें हम साइंस में करते हैं वो लॉज ऑफ नेचर के दायरे में रह के करते हैं, जैसे होता ना अपन कॉन्स्टिट्यूशन में जीते हैं कि हाँ अपने को ये लॉ ब्रेक नहीं करना है, राइट. सेम वे हियर, इलेक्ट्रिसिटी वॉज डिस्कवर्ड, तो ये नेचर की बनाई चीज है, कुदरत में पहले से थी, प्रकृति में ये पहले से थी, तो अपन ने ढूंढी. जैसे आपने न्यूज चैनल में या फिर न्यूज पेपर में पढ़ते रहते हैं कि हाँ someone discovered a planet, someone discovered a new galaxy, तो वो डिस्कवरी हुई, ह्यूमंस ने नहीं बनाई गैलेक्सी, तो वो डिस्कवर किया, जो पहले से है उसको मैंने ढूंढा, उसको बोलते हैं डिस्कवरी. और इन्वेंशन होती है मैन मेड, तो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे आप देख सकते हैं इज नेचर मेड. तो ये जो होती है लाइटनिंग रेन के टाइम, तो ये इलेक्ट्रिसिटी है. यहाँ पे क्या हो रहा है, चार्जेस फ्लो कर रहे हैं, या तो स्काई से ग्राउंड की तरफ आ रहे हैं, या दो क्लाउड्स के बीच में हो रहा है, या फिर एक बिल्डिंग है और उसके बीच में करंट फ्लो कर रहा है, बेसिकली चार्ज फ्लो कर रहे हैं, तो इट कैन बी बोथ वे. ओके, आपने देखा होगा बिल्डिंग्स के ऊपर एक कंडक्टर लगा होता है पाइप, और उसके ऊपर बिजली गिरी, ठीक है, तो वो सेम चीज होती है बिल्डिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए कि वो वहां पे चला जाए, किसी और के ऊपर ना गिरे. बट आपने ये भी न्यूज पढ़ी होगी, जैसे कि आप कुछ फार्मर्स होते हैं वो फील्ड में काम कर रहे होते हैं और उनके ऊपर बिजली गिर जाती है, सो दैट इज वेरी डेंजरस, इलेक्ट्रिसिटी इज वेरी डेंजरस. Okay, so these all things you can see in the GIF also.
the person is trying to show like, he's a powerful. No, he's just doing a wooden thing. Okay, he has just wood thing and just electricity came in the sky. Now, let me show you one more example. Look here. Electricity is running inside your body. You can see here, the brain is running on electricity. Basically, brain is running the body on electricity. Like, ab main bol raha hun kuch, ya fir main movement kar raha hun hand ki. तो ये कैसे हो पा रही है? ब्रेन इलेक्ट्रिसिटी सेंड कर रहा है मेरे हाथों को कि ऐसा करो, तो वो वैसा करते हैं. ठीक है, तो यहां पे कंट्रोल कौन कर रहा है? ब्रेन. किसको यूज करके? इलेक्ट्रिसिटी को. सो इलेक्ट्रिसिटी इज रनिंग इनसाइड अवर बॉडी. सर आपने अभी बोला कि इलेक्ट्रिसिटी डेंजरस है. ठीक है, इसने बोला, आपने बोला कि ये डेंजर है, और आप ये भी बोल रहे हैं कि आपकी बॉडी में रन कर रही है, तो ऐसा क्या मेरे को शॉक क्यों नहीं फील हो रहा कि मतलब मैं मर क्यों नहीं रहा हूं अगर मेरे अंदर इलेक्ट्रिसिटी है? डेंजर क्यों नहीं है वो मेरे लिए? क्योंकि अमाउंट जो होता है ना वो बहुत ही कम है. ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर टू यू कि जो अपने अंदर अमाउंट है करंट का वो बहुत कम है एज कंपेयर टू जो अपने को सॉकेट से मिलता है. जब अपन चार्ज करते हैं कुछ चीजें या फिर अप्लायंस को लगाते हैं, तो वहां पे अपन आपको बोला जाता है, पेरेंट्स आपको बार बार बोलते हैं कि नंगे पैर नहीं, गीला हाथ नहीं, because it's very dangerous. I hope this much is clear that electricity is flow of charges. Charges are of two types, plus minus, and electricity is discovery. So this is the basics. We're gonna talk more about the basics. Don't worry. अभी आपको पहली बार electricity introduce किया गया, तो धीरे-धीरे चलेंगे. Now let's move on. Just a moment. Okay. So here we have reached to this point. हाँ, तो अब अपन ने बात किया कि charges हैं plus minus. ये कहाँ पर है? मतलब ठीक है, plus minus charges हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं? Where do I find it? So basically charges are present in most of the places. Okay, whatever you can see, touch or feel contains charges. So what scientists said is everything in the universe is made up of इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन. उससे पहले साइंटिस्ट बोलते थे कि एवरीथिंग इन द यूनिवर्स इज मेड अप ऑफ एटम्स, एंड एटम्स का मतलब इनडिविजिबल. कि साइंटिस्ट को लगा कि हाँ, एटम्स को इसको फर्दर अपन डिवाइड नहीं कर सकते, ये फाइनल एक पॉइंट आ गया, इसके बाद कोई डिविजन नहीं है. है ना, जैसे सोसाइटी में डिविजन होती है, एक वो सोसाइटी है, वो सोसाइटी है, पर अपन एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच जाए जहां पे अपन उसको फर्दर डिवाइड ना कर पाए, वो एक अचीवमेंट होती है. ठीक है, तो यहां पे साइंटिस्ट को लगा कि एटम्स को फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता, बट लेटर ऑन दे फाउंड आउट द मिस्टेक एंड दे गॉट टू नो दैट एटम्स आर मेड अप ऑफ थ्री पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन. अब आपने पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज तो पढ़ ही लिया है, तो अब इलेक्ट्रॉन क्या अपना नेगेटिव चार्ज लेके बैठा है, प्रोटॉन क्या है पॉजिटिव. ठीक है, अब एक न्यूट्रॉन भी है. न्यूट्रॉन है, कोई चार्ज नहीं है, वो बेचारा न्यूट्रल है, कुछ नहीं करता है चार्जेस के रिलेटेड, बट उसके और सारे बहुत फंक्शन है. तो हियर आप देखो, यहां पे एक रिंग है, ये गोल्ड रिंग है, जैसे मेरे पास ये आप देख सकते हैं सिल्वर रिंग है. तो अब अगर आप इसको जूम करते जाएंगे, जैसे कि मिलियन टाइम्स ऑफ जूम किया, तो आपको अल्टीमेटली ऐसे स्ट्रक्चर देखने स्टार्ट हो जाएंगे. ठीक है, नाउ लेट मी शो यू मोर अबाउट दिस. लुक हियर, ये अपना जब अपन स्कूल जाते हैं, आपकी मम्मा आपको खाना देते हैं और पैक करते हैं एल्युमिनियम फॉइल में, तो वो इस चीज की बनी होती है. ठीक है, तो ऐसे वो एटम्स होते हैं, ऐसे उसके अंदर प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन सेंटर में है, और इलेक्ट्रॉन क्या है ऑर्बिट कर रहे हैं. इसको देख के मेरे को क्या याद आ रहा है, इसको देख के मेरे को सोलर सिस्टम का भी याद आ रहा है. ठीक है, सोलर सिस्टम, उसमें क्या होता है, सन सेंटर पे है और प्लैनेट्स आर ऑर्बिटिंग अराउंड द सन. सेम वे हियर आल्सो, एट द सेंटर वी हैव न्यूक्लियस. न्यूक्लियस क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, एंड इलेक्ट्रॉन्स आर ऑर्बिटिंग अराउंड द न्यूक्लियस. अब देखो, सोचो इसमें, अब ये है कि केमिस्ट्री वालों ने ऐसा स्ट्रक्चर बनाया, पर एक्चुअल में ऐसा होता है? सोचो, नहीं, एक्चुअल में ऐसा नहीं दिखता है. मैं आपको दिखाता हूं कैसा दिखता है. सॉरी, हाँ,
एक्चुअल में एक ऐसा सा दिखता है, मतलब आप देख नहीं पाएंगे कि कहाँ पे है इलेक्ट्रॉन, आप ढूंढ नहीं पाएंगे। तो बहुत ही वेग स्ट्रक्चर है ये, बट स्टडी के लिए ऐसा बनाया जाता है, पर एक्चुअल में बहुत ही क्रूशियल है, ऐसा दिखता है। ठीक है, अब लेट्स मूव ऑन। देखो अब क्या है, जब ये वायर ली मैंने, अब मैंने बोल दिया कि इसमें एटम्स हैं बहुत सारे, कितने, 10, 20, 30, नो, बिलियंस ऑफ एटम्स आर देयर। ओके, तो एटम्स किसके बने हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। अब करंट फ्लो कर रहा है, करंट क्या होता है, फ्लो ऑफ चार्ज। चार्ज कितने तरह का है, दो तरह का, जस्ट अ मोमेंट, हाँ आगे वापस। तो फ्लो चार्ज कितने तरह का है, दो तरह का, राइट, पॉजिटिव नेगेटिव। अब वो फ्लो कर रहा है तो कौन सा वाला फ्लो करेगा, पॉजिटिव करेगा या नेगेटिव करेगा। आप देखो इसको देख के क्या लगता है आपको, कौन सा वाला आएगा। ऑब्वियसली जो बाहर की तरफ इलेक्ट्रॉन्स ये मूव कर रहे हैं, ये बाहर इजिली आ सकते हैं एज कंपेयर टू जो सेंटर पे हैं। सेंटर पे यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रांग चिपकाहट है, ठीक है, आप, मैं वर्ड नहीं यूज करना चाहता यहाँ पे फोर्सेस, तो यहाँ पे न्यूक्लियर फोर्सेस होती है जो मतलब उनको आने नहीं देती है। बट इन दिस केस द इलेक्ट्रॉन कैन कम। तो यहाँ पे जब चार्ज फ्लो कर रहा है, अब इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन कौन सी है, रेड कलर यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, वन एरो, नेगेटिव चार्ज इधर फ्लो कर रहा है, ठीक है, तो इसको अपन बोलेंगे करंट फ्लो कर रहा है। बट यहाँ पे एक टिप है, यहाँ पे एक ट्रिक है, ठीक है, तो यहां पे इलेक्ट्रॉन्स जो है नेगेटिव चार्ज हैं वो फ्लो कर रहे हैं राइट, ठीक है, क्योंकि ओनली इलेक्ट्रॉन्स कैन फ्लो, पॉजिटिव जो प्रोटॉन है वो नहीं फ्लो कर पाते हैं क्योंकि वो सेंटर पे चिपके हुए हैं, एकदम स्टेबल है, आप देख सकते हैं, राइट। तो यहां पे क्या होता है, करंट जो है वो उसके ऑपोजिट फ्लो करता है, तो करंट का क्या हो गया, ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, आप आगे जाके भी पढ़ेंगे। देखो यहां पे क्या हो रहा है, एक मैंने प्लस चार्ज लगा दिया यहां पे, प्लस चार्ज अब किसको अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव को, नेगेटिव कौन से होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, तो इलेक्ट्रॉन्स देख पा रहे हैं आप इधर मूव कर रहे हैं क्योंकि वो चिपक रहा है। देखो यहां पे मैंने एक चिपकने वाला चीज लगा दिया जो अट्रैक्ट कर रहा है और इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव करते जाएंगे, और यहां पे नेगेटिव भी लगा दिया मैंने, तो यहां पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स लाइक चार्जेस रिपेल, तो यहां पे क्या होगा, लाइक चार्जेस रिपेल, राइट, तो इलेक्ट्रॉन दूर जाएंगे नेगेटिव से और पॉजिटिव की तरफ जाएंगे क्योंकि पॉजिटिव अट्रैक्ट करता है। देखो मैंने यहां पे एक ही लॉ यूज किया, ऑपोजिट अट्रैक्ट्स लाइक रिपेल, तो यहां पे क्या है, माइनस इलेक्ट्रॉन रिपेल, प्लस माइनस अट्रैक्ट। अब देखो इलेक्ट्रॉन फ्लो का डायरेक्शन यहां पे, पर कन्वेंशनल करंट का ऑपोजिट है। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। करंट फ्लोज ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज, सो आई कैन राइट हियर करंट फ्लोस जस्ट अ मोमेंट। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं करंट फ्लोस ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज। ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। तो चार्जेस राइट की तरफ, करंट लेफ्ट की तरफ। लेट्स मूव ऑन। नाउ सोचो इसमें क्या आंसर आएगा, क्या आपको लगता है कि कौन सा आंसर सही होगा। विच ऑफ द फॉलोइंग पार्टिकल कैन कम आउट ऑफ द एटम मोस्ट इजिली। अब आप यूट्यूब कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं कोई भी आपको लगता है। तो मैंने बोला था यहां पे इलेक्ट्रॉन जो होता है इजिली कैन कम आउट। लेट्स मूव ऑन नाउ। अब देखो इलेक्ट्रिसिटी फ्लोज इन द डायरेक्शन ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज। तो यहां पे क्या हो रहा था, देखो इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं राइट की तरफ और करंट जा रहा है लेफ्ट की तरफ। तो यहां पे लिख सकता हूं मैं करंट फ्लोज ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज। तो ये क्या हो गया, ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया। आई होप दिस इज क्लियर। लेट्स मूव ऑन। नाउ कमिंग बैक टू अवर सेकेंड टॉपिक, अभी अपन ने इंट्रोडक्शन किया कि हां इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है, फ्लो ऑफ चार्ज। कितने तरह के चार्ज, दो तरह के, पॉजिटिव नेगेटिव, और लॉ क्या बोलता है, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल, पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट। सो दिस इज लॉ ऑफ नेचर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज फॉलोड एवरीवेयर इन द यूनिवर्स,
नेक्स्ट लुक यार, ये सेल आपने पूरी अपने जिंदगी में कभी ना कभी तो देखा होगा। आप इसको रिमोट में पा सकते हैं, इसको आप वॉल क्लॉक में देख सकते हैं। तो क्या होता है इसमें? इसमें भी चार्जेस होते हैं, ठीक है, क्योंकि एक सोर्स ऑफ करंट है, और जब करंट फ्लो करता है तो क्या फ्लो कर रहा होता है? चार्जेस। तो ये सेल जो है क्या दे रहा होगा? चार्जेस। तो आप देखो यहां पे क्या लिखा है, एक टोपी सी बनी हुई है, कैप, और ये बना किसका हुआ है? मेटल का। तो अपन ने इसको नाम दे दिया मेटल कैप। सोच सकते हो ना साइंटिस्ट कितना इजीली नाम देते हैं। और नीचे में अगर आप देखोगे तो ये डिस्क की तरह दिखता है और ये मेटल का बना है, तो मैंने बोल दिया मेटल डिस्क। अब यहां पे लिखा है पॉजिटिव एंड टर्मिनल, पॉजिटिव भी और टर्मिनल भी। पॉजिटिव नेगेटिव, चलो मैंने सुना हुआ है कि हाँ इस टर्मिनल के पास एक्स्ट्रा पॉजिटिव चार्जेस होंगे, तो इसके पास क्या होगा? एक्स्ट्रा प्रोटॉन्स हैं इसके पास, ठीक है, और इसके पास क्या है? एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स, राइट। तो यहां पे क्या हो रहा है, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव, सर आपने तो बोला था कि मैं खाली इलेक्ट्रॉन ही निकाल सकता हूं, तो यहां पे प्रोटॉन्स कहां से आ गए? तो अब क्या है कि ना किसी चीज को अगर पॉजिटिव बनाना है तो अपन उसमें प्रोटॉन्स तो ऐड कर नहीं सकते, तो अपन क्या करेंगे? अपन इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करेंगे। तो अगर मैंने नेगेटिविटी किसी से निकाल दी तो वो पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। तो यहां पे मैंने क्या किया, पॉजिटिव टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन्स निकाल दिए। जैसे मान लो कि मैंने चार इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, उसको मैं चार इलेक्ट्रॉन को कहां दे दूंगा? नीचे दे दूंगा, ठीक है। तो यहां पे ये नेगेटिव हो गया नीचे वाला, और ऊपर वाला पॉजिटिव हो गया। तो पॉजिटिव टर्मिनल के पास क्या हो गया? एक्स्ट्रा प्रोटॉन्स हो गए, और नेगेटिव टर्मिनल के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स हो गए। नेगेटिव भी हो गया और पॉजिटिव भी हो गया। अब देखो यहां पे क्या लिखा है, सिंबल करके। और अपने को सिंबल क्यों चाहिए भाई, मैं तो सीधा ये सेल बना दूंगा। पता है क्या होता है कि साइंटिस्ट ना बहुत लेजी होते हैं, ठीक है, वो इंस्टेड ऑफ ड्रॉइंग द एंटायर सेल, वो एक बस दो लाइन का चीजें बना देंगे, हाँ कि ये है इसका सिंबल है। अब मैं कहीं पे भी ये यूज करूंगा, इसका मतलब होगा सिंबल। तो यहाँ पे एक पॉजिटिव टर्मिनल था, एक नेगेटिव टर्मिनल था, तो अपने को डिफ्रेंशिएट करना था। तो मैंने क्या किया, एक प्लेट को बड़ा बना दिया और एक को छोटा बना दिया। तो बड़े वाले का नाम दे दिया पॉजिटिव टर्मिनल और छोटे वाले का दे दिया नेगेटिव टर्मिनल। इतना इजीली बनाते हैं, कुछ मतलब रूल्स नहीं है, बस इजीली समझ आना चाहिए। तो डिफरेंशिएट करना था, अब मैं दोनों को सेम तरह का लाइन बना दूंगा तो मेरे को पता कैसे चलेगा कि ये पॉजिटिव है नेगेटिव है। तो मैंने एक को बड़ा कर दिया, एक को छोटा कर दिया, और एक को बड़े वाले को बोल दिया पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, ठीक है। ये सिंबल हो गया इलेक्ट्रिक सेल का। अब इसकी डेफिनेशन देखो, अपन जब भी जाते हैं खरीद लाते हैं 10-15 रुपए का ये सेल, यूज करते हैं, 2-3 महीना चलता है, वी थ्रो इट अवे, वी डोंट रिचार्ज इट। तो इसका मतलब क्या हुआ, दीज प्राइमरी सेल्स आर नॉन रिचार्जेबल। बट अब जैसे आप फोन डिस्चार्ज हो जाता है, आप गेम्स खेलते हैं या कुछ यूज करते हैं तो डिस्चार्ज हो गया, तो उसके बाद आप क्या करते हैं? ये तो नहीं कि बैटरी निकाल के फेंक दी और नहीं डाली, नहीं ऐसा नहीं होता। तो उसमें अपन क्या करते हैं, चार्ज करते हैं फिर से, और रोज करते हैं। अब ये सेल जो प्राइमरी है इसको तो अपन रोज निकाल के तो नहीं फेंकते, 2-3 महीनों में फेंकते हैं, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका डिस्चार्ज होने का रेट क्या है, तेज है या स्लो है? ऑब्वियसली स्लो है, क्योंकि मैं 2-3 महीने में कर रहा हूं। बट जो मैं सेल्स फोन में यूज कर रहा हूं, या फिर इस आईपैड में यूज कर रहा हूं, या फिर लैपटॉप में, कहीं पे भी यूज कर रहा हूं, वो तो रिचार्ज रोज करना पड़ता है मेरे को, राइट। तो उनका डिस्चार्ज रेट ज्यादा होता है प्राइमरी से। तो यहां पे आप देखो इसका नाम होता है सेकेंडरी, ठीक है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इन दोनों का एक ही डिफरेंस है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी एक डायरेक्शन में जाती है, ठीक है। तो यहां पे आपने देखा होगा लोअर सेल्फ डिस्चार्ज रेट, तो इसका मतलब इसका डिस्चार्ज जो है बहुत स्लो होता है, पर यहां पे जो सेकेंडरी है इसका बहुत तेज होता है। तो डिफरेंस मेन क्या है, डिफरेंस मेन यही है कि यहां पे इलेक्ट्रिसिटी एक ही डायरेक्शन में जाती है, बट इन दिस केस इलेक्ट्रिसिटी कैन गो इन बोथ डायरेक्शन। अब जैसे आप यूज कर रहे हो तो इलेक्ट्रिसिटी गई इस डायरेक्शन में, अब मैंने वायर लगा दी, उल्टी इलेक्ट्रिसिटी पास कर दी और वो चार्ज हो गया, तो ये हो गया रिचार्जेबल, ओके। तो अपन कुछ डिफरेंसेस देख लेते हैं यहां पे, क्या क्या डिफरेंसेस बोल सकते हैं। तो पहला डिफरेंस सबसे पहला है कि ये नॉन रिचार्जेबल है जो प्राइमरी है, ठीक है, इसको अपन रिचार्ज नहीं कर सकते। अब यहां पे अपन लिख सकते हैं कि हाँ ये तो रिचार्जेबल है, मैं इसको कर सकता हूं और मेरे पास है भी। आपके घर पे दोनों बैटरीज हैं, आपके मोबाइल में सेकेंडरी है और रिमोट में प्राइमरी है,
सेकेंड, इसका जो डिस्चार्ज होने का रेट है, डिस्चार्ज रेट इज लो. हियर क्या डिस्चार्ज रेट इज हाई. तो बेटा ये टाइप के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं डायरेक्टली एग्जाम में, कि वो पूछ लेंगे प्राइमरी और सेकेंडरी में डिफरेंस क्या है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं. थर्ड अपना क्या है, ये चीप होते हैं थोड़े से, कि 10 रुपये 20 रुपये में आ गया, पर आपको लगता है कि फ़ोन की बैटरी 10-15 रुपये में आ जाएगी, नहीं, 2-3 हज़ार लगते हैं, 4 हज़ार लगते हैं, या फ़ोन लैपटॉप की बैटरी, इन्वर्टर की बैटरी, तो सर कॉस्टली. तो ये हो गया कॉस्टली, ठीक है. और ये कहाँ पे यूज़ होता है, ये होता है रिमोट में यूज़ होता है, ठीक है, वॉल क्लॉक में यूज़ होता है, लिख देते हैं, ठीक है. और ये कहाँ पे यूज़ होता है, ये अपना हो गया मोबाइल में, फिर हो गया कार बैटरी में, बाइक बैटरी में, फिर हो गया अपना लैपटॉप में. ऑल दीज आर यूजेज हियर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू टिल नाउ, कि प्राइमरी और सेकेंडरी में डिफरेंस क्या है. एक होता है सस्ता और होता है धीरे धीरे डिस्चार्ज, एक होता है महंगा जो जल्दी डिस्चार्ज होता है और पर उसको रिचार्ज कर सकते हैं, ठीक है. लेट्स मूव ऑन नाउ. अब देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट. तो यहां पर लिखा है कि पॉजिटिव टर्मिनल हैव एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स. तो अपने को पता है कि हाँ टर्मिनल होता है सेल का, तो पॉजिटिव के पास क्या होगा, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स. इलेक्ट्रॉन्स तो मैंने सुना था नेगेटिव होते हैं, तो पॉजिटिव के पास एक्स्ट्रा नेगेटिव थोड़ा ना होगा, उसके पास तो एक्स्ट्रा पॉजिटिव होने चाहिए. तो ये हो गया गलत. फिर सेकेंड देखते हैं, नेगेटिव टर्मिनल हैव एक्स्ट्रा प्रोटॉन्स. प्रोटॉन्स होते हैं पॉजिटिव, तो अब किसी के पास एक्स्ट्रा प्लस है तो वो नेगेटिव तो नहीं होगा, तो ये फिर से गलत हो गया. अब नेगेटिव टर्मिनल हैव एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स. अब भाई न्यूट्रॉन्स के पास तो जीरो चार्ज है, अगर मैं एक्स्ट्रा डालता भी जाऊंगा तो उसका कोई चार्ज थोड़ी ना बढ़ जाएगा, तो ये फिर गलत हो गया. और लास्ट देखो, नेगेटिव टर्मिनल हैव एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स. अब इलेक्ट्रॉन्स तो भाई नेगेटिव हैं, अब जिसके पास एक्स्ट्रा होंगे वो नेगेटिव ही होगा, तो ये हो गया आंसर इसका ऑप्शन डी. लेट्स डू नेक्स्ट वन. अब सोचो ये एक ओलंपियाड में क्वेश्चन आया था, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट, प्राइमरी बैटरीज आर प्रेजेंट इन मोबाइल फोन. अब मेरे को पता है कि मोबाइल फोन की बैटरी को मैं रिचार्ज कर सकता हूँ, पर प्राइमरी को तो मैं नहीं कर सकता, तो वो तो नहीं हो सकती, तो ये हो गया अपना फॉल्स. सेकेंड, प्राइमरी बैटरीज कैन बी रिचार्ज अगेन एंड अगेन. नो, एक बार सिंगल यूज होता है बेटा, फेंक देते हैं. सेकेंडरी जो होता है वो रिचार्ज कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट वन, प्राइमरी बैटरीज डिस्चार्ज रेट इज हाई. नहीं बेटा, अपन 2-3 महीने में चेंज करते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये धीरे धीरे डिस्चार्ज हो रहा है, तो ये फिर से फॉल्स हो गया. तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी. जो भी आपको आंसर लगता है ना क्वेश्चन का, आप कमेंट सेक्शन में डालते रहें. लेट्स मूव ऑन. नाउ अपन ने बात कर ली सेल की, पर मैंने एक वर्ड बोला था टर्मिनल. टर्मिनल का मतलब क्या होता है, टर्मिनल का होता है एंड पॉइंट्स, कि इसको यूज करके मैं इसको कहीं कनेक्ट करूंगा. अब मैं रैंडमली इस पॉइंट को कनेक्ट कर दूंगा वायर से, या यहां पे मैं सेल को यूज कर लूंगा, क्या ये सेल वर्क करेगा, नहीं. तो जब भी अपन कोई चीज यूज करते हैं इलेक्ट्रिकल अप्लायंस, तो अपने को टर्मिनल से कनेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि वो ही एग्जिट और एंट्री पॉइंट होता है करंट का, यानी कि हाँ हर जगह से घुसा दिया करंट. तो टर्मिनल्स पॉइंट्स आर स्पेशल पॉइंट्स वेयर वी कनेक्टेड टू द एक्सटर्नल सर्किट. सर्किट मतलब जैसे कि मैंने स्विच ऑन किया तो ट्यूबलाइट जल गई, तो वो करंट पास हुआ, तो एक सर्किट बन जाता है. उसका अपन आगे वाले सेशंस में डिस्कस करेंगे, वो एक टॉपिक है, पर यहाँ पे अपन बेसिक्स की बात कर रहे हैं. तो यहाँ पे टर्मिनल पॉइंट्स आर एंड पॉइंट्स वेयर वी कनेक्टेड टू रेस्ट ऑफ द सर्किट. जो जब भी आप ये सेल पे कनेक्ट करते हैं, देखो मेरे पास यहाँ पे सेल है, सॉरी वन सेकेंड. तो सेल को जब भी अपन कनेक्ट करते हैं रिमोट में या कहीं पे भी डालते हैं, तो क्या करते हैं अपन, उसको पॉजिटिव नेगेटिव से डालते हैं ना, यानी कि रैंडमली कहीं पे भी कनेक्ट कर दिया. तो ये दो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, प्लस माइनस. तो ये होते हैं टर्मिनल्स. एक का नाम है मेटल कैप, दूसरे का नाम है मेटल डिस्क. लेट्स मूव ऑन. तो अब अपन ने बात की थी लॉ ऑफ नेचर की, याद है, प्लस माइनस अट्रैक्ट, जो ऑपोजिट होते हैं चिपके रहते हैं, ठीक है. पर जब प्लस प्लस होता है तो रिपेल करता है, या फिर माइनस माइनस होता है वो भी रिपेल करता है. जब अपन यहाँ पे सेल्स कंबाइन करेंगे तो कैसे करेंगे, क्या मैं प्लस प्लस को कनेक्ट कर दूंगा, या माइनस माइनस को कनेक्ट कर दूंगा, या मैं प्लस माइनस को कनेक्ट करूंगा,
क्या यूज करें यहाँ पे? लॉ ऑफ नेचर. जब भी कोई मदद चाहिए अपन लॉज के पास जाते हैं, ठीक है, लॉ हमारी हेल्प करता है. तो यहाँ पे ये लॉ कि ऑपोजिट अट्रैक्ट्स, तो यहाँ पे इसलिए अपन प्लस माइनस को अट्रैक्ट करते हैं, कनेक्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे अट्रैक्शन हो रहा है और दे वर्क टुगेदर. तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि ये साथ में वर्क करेंगे. पर मान लो अगर मैंने प्लस को प्लस से कनेक्ट कर दिया, मान लो कि यहाँ पे मेरे पास दो सेल है, ठीक है, ये मेरा एक दूसरा सेल मैं आपको दिखाता हूँ. देखो ये ब्राउनिश पार्ट है, ये प्लस है और ये ब्लैक पार्ट माइनस है. अब मैं यहाँ पे ऐसे कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पर रिपल्शन होगा, तो ये एक साथ नहीं काम करेंगे, तो ये इसलिए इसको ऐसे कनेक्ट करेंगे प्लस माइनस को. नहीं तो मैं पूरा ही कलर ब्लैक कर देता, आपको पता भी नहीं चलता कि कौन सा प्लस माइनस है, अगर इंपॉर्टेंट ही नहीं होता. तो यहाँ पे अपन इसलिए कलर डिफरेंस यूज करते हैं कि हाँ ह्यूमंस को पता चले हाँ कुछ तो फर्क है यहाँ पे. तो जब कनेक्शन होगा तो प्लस माइनस का होगा. अब मान लो आपको कोई साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करना है, आपके पास 10 बैटरीज हैं या सेल्स हैं, कैसे कंबाइन करें? प्लस माइनस लॉ. हमेशा अपन लॉ के पास जाएंगे अपनी हेल्प लेने के लिए, क्योंकि लॉ सबके लिए सेम है, ठीक है. इवन द कॉन्स्टिट्यूशंस के लॉ वेरी करते हैं, राइट, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में. तो यहां पे जब भी अपन सेल कनेक्ट करेंगे तो प्लस माइनस को करेंगे, क्यों? अट्रैक्ट हो रहा है. तो कॉम्बिनेशन ऑफ सेल को क्या बोलते हैं? कॉम्बिनेशन ऑफ सेल को बोलते हैं बैटरी. तो यहां पे देखो नेक्स्ट स्लाइड में, तो यहां पे क्या हो रहा है? यहां पे एक सिंगल सेल है. कैसे पता चला मेरे को ये सेल है? मैंने बोला था ना सिंबल, एक बड़ी लाइन है एक छोटी लाइन है, बड़ी लाइन पॉजिटिव है, ये छोटी लाइन नेगेटिव है. तो यहां पे मैं लिख दूंगा ये सिर्फ है इलेक्ट्रिक सेल, ठीक है. और सेकंड में देखो, सेकंड में देखो, ध्यान से देखो, एक सेल का पॉजिटिव किससे कनेक्ट है? दूसरे सेल का नेगेटिव से, बिकॉज दे विल अट्रैक्ट वर्क टुगेदर. तो इसलिए 1.5 प्लस 1.5 इक्वल टू 3V. नाउ ये V क्या है? आप आगे जाके पढ़ेंगे V क्या है, बट आपको मैं एक डेफिनेशन दे देता हूं कि जैसे आप बाजार में जाते हैं और आप बोलते हैं कि 2 किलो चावल दे दो या 2 किलो एप्पल ऑरेंजेस दे दो, वो केजी क्या है? यूनिट है मास का. जैसे मैंने या फिर आप एक एग्जांपल और लो कि आप अपने फ्रेंड को बोलते हो कि मैं 10 मिनट में आ रहा हूँ, तो वो मिनट क्या है? एक यूनिट है टाइम का, राइट. तो सेम वे यहाँ पे भी वोल्ट है यूनिट ऑफ सेल, इलेक्ट्रिक सेल. इसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे, डोंट वरी. तो यहाँ पे देखो, अब लास्ट वाले में देखो क्या हो रहा है. सेम प्लस इज कनेक्टेड टू माइनस, सेम वे प्लस इज कनेक्टेड टू माइनस, तो फिर से एक हो गया एडिशन, तो यहाँ पे आ गया 4.5 वोल्ट. तो देखो ये दोनों क्या हो गया? ये दोनों हो गया बैटरी, क्योंकि कॉम्बिनेशन ऑफ सेल इज नोन एज बैटरी. लेट्स मूव ऑन. देखो यहाँ पे अगर मान लो एक आर्टिस्ट होता तो ऐसे ड्रॉ करता कि हाँ प्लस माइनस कनेक्ट कर रहे हैं, प्लस माइनस कनेक्ट कर रहे हैं, हो गया, ठीक है. पर अगर आप फिजिसिस्ट को बोलोगे तो वो ऐसे ड्रॉ करेगा, क्योंकि वो जल्दी जल्दी करना चाहेगा ना कि हाँ मैंने एक ये ड्रॉ कर दिया, एक ये ड्रॉ कर दिया और ये हो गया. अब देखो मेरे को इतना ही टाइम लगा, 5 सेकंड, पर मैं अगर ये ड्रॉ करने में लगूंगा तो मेरे को तो बहुत टाइम लग जाएगा. तो इसलिए हम लोग सिंबल्स यूज करते हैं, ठीक है. तो हर एक चीज का एक सिंबल होता है, बल्ब का एक सिंबल है, ठीक है, स्विच का एक सिंबल है. सेम वे यहां पे सेल जो कि सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है उसका भी एक सिंबल होगा ना. तो यहां पे प्लस को कनेक्ट किया माइनस से, प्लस को कनेक्ट किया माइनस से, तो आप देख सकते हैं एक सेल का 1.5, दो सेल का 3 और 3 सेल का 4.5. आई होप एडिशन आता है, राइट. लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन पार्ट. अब देखो यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे कितने सेल हैं? टाइप इन द कमेंट सेक्शन कितने सेल हैं. 1, 2, करेक्ट, 2 सेल है मेरे पास. अब ये कनेक्ट कैसे हुए हैं? सर मैं तो पॉजिटिव पॉजिटिव तो कनेक्ट करना नहीं चाहिए, यहां पे क्यों हो रहा है? तो ये तो जैसे एक क्वेश्चन है आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग चेक करने के लिए, ठीक है. तो यहां पे अगर प्लस माइनस को कनेक्ट, प्लस प्लस को कनेक्ट किया जाता है तो क्या होगा? यहां पे क्या होगा? एक रिपल्शन होगी. रिपल्शन का मतलब मैंने क्या समझाया था? एक दूसरे के साथ फाइट करेंगे अगेंस्ट. हां महाभारत में क्या हुआ था? अर्जुन और बाकी वो तीर मारते थे कौरव और पांडव में, तो वे इक्वल होते थे, तो तबाह हो जाते थे, दोनों एरो खत्म हो जाते थे. सेम वे यहां पे एक सेल 1 वोल्ट का है, दूसरा सेल 1 वोल्ट का है, दोनों छोड़ दिया, फाइट अगेंस्ट ईच अदर. तो क्या होगा यहां पे?
वन माइनस वन होगा, क्योंकि एक दूसरे से वो फाइट कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं एक दूसरे के साथ. तो यहां पे आंसर क्या हो गया, जीरो. ओके, नाउ लेट्स डू नेक्स्ट क्वेश्चन. लुक हियर, यहां पे अब कितने सेल हैं, टेल मी इन द कमेंट सेक्शन, कितने सेल हैं यहां पे, एक दो या तीन? यहां पे तीन सेल हैं, तो यहां पे हो गया एक दो तीन. तो अब देखो एक एक करके अपन करेंगे, ठीक है. तो पहले दो को देखो, एक दो, अगर मैं सिर्फ एक ऐसे ड्रॉ करता हूं तो इसका वैल्यू हो गया 1 वोल्ट, ठीक है. अब मैं दूसरे पे आ जाऊंगा, दूसरा भी ड्रॉ करता हूं, तो यहां पे मैंने दूसरा ड्रॉ किया ऐसे, ऐसे ही ड्रॉ है ना, प्लस को प्लस से कनेक्ट किया, तो यहां पे क्या हुआ, फाइट हुई, फाइट होकर क्या हो गया, इक्वल थे तो खत्म हो गए, तो 1 माइनस क्या हो गया, 1 0. तो ये दोनों तो खत्म हो गए, अब बचा क्या, एक तीसरा बचा, तीसरे की वैल्यू कितनी है, 1 वोल्ट. तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी. ऐसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है. क्या यूज कर रहा हूं मैं यहां पे, सिर्फ एक लॉ ही तो यूज कर रहा हूं कि हां भाई मैंने सीखा था कि ऑपोजिट अट्रैक्ट एंड लाइक रिपेल. तो यहां पे आप देख रहे होगे सर बार बार पॉजिटिव पॉजिटिव ही कनेक्ट कर रहे हो, ऐसा क्या है भाई, नेगेटिव नेगेटिव भी कर सकते हो क्या? यस ऑफ कोर्स बेटा. तो यहां पे क्या होगा, देखो मान लो मैंने ऐसे ड्रॉ किया एक सेल और दूसरा सेल यहां पे ऐसे कनेक्ट किया, तो इन दोनों के बीच में क्या फाइट होगा, माइनस माइनस ही तो है, तो यहां पे भी तो सेम रिपल्शन ही तो होगा. सो इफ इट इज रिपेलिंग वॉर, 1 माइनस 1 0. अब देखो इसका आंसर क्या होगा, अब यहां पे कितने सेल हैं, टेल मी इन द चैट बॉक्स, टेल मी इन द कमेंट सेक्शन. 1 2 3 4. तो यहां पे मेरे पास आ गए 4 सेल. अब कैसे कनेक्टेड है, एक एक करके करते हैं अपन, ठीक है. कॉन्सेप्ट अपना वही है, लॉ हमेशा वही रहेगा, जितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाए हम किसकी हेल्प लेंगे, लॉ की. तो अपन पहला ड्रॉ करते हैं, चलो ये हो गया हमारा एक. अब इसकी फाइट करवा दी पहले ही प्लस माइनस से. अब देखो अब फाइट करवा दी तो खत्म हो जाएंगे ना एक दूसरे के साथ, तो क्या हो गया इसका, 1 माइनस 1. तो पहले का 1 माइनस 1 हो गया, इसका कॉम्बो का आ गया 0. अब लास्ट के 3 और 4 का देखे क्या हो रहा है, 3 और 4 का भी तो एक ऐसे और फिर से प्लस से कनेक्ट कर दिया भाई, तो यहां पे क्या हो गया, प्लस प्लस फिर से, प्लस प्लस फिर से, फिर से क्या होगा यहां पे, अट्रैक्शन या रिपल्शन, ऑब्वियसली रिपल्शन होगा, रिपेल, फाइट, वॉर, 0. तो यहां पे क्या हो गया, इसका कॉम्बो का भी 0 आया, इस कॉम्बो का भी 0 आया, तो 0 प्लस 0 0. लॉ यूज कर रहा हूं मैं, कुछ नहीं कर रहा, सिर्फ एक लॉ है कि एक लॉ बोलता है कि हाँ भाई ऑपोजिट अट्रैक्ट लाइक रिपेल. दुनिया में पूरे यूनिवर्स में सिर्फ 2 तरह के चार्ज है, इतना बड़ा यूनिवर्स है और भाई सिर्फ 2 तरह के चार्जेस, चल गया. तो यही ब्यूटी है फिजिक्स की, कि अगर आप फंडामेंटल से जब पढ़ते हैं तो आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है. तो मैं यहाँ पे सिर्फ लॉ की हेल्प करके यूज करके मैंने सारे क्वेश्चंस कर दिए. आई होप एवरीथिंग इज क्लियर, अपने सारे एक्सपेक्ट क्लियर हो गए, इंट्रोडक्शन टू इलेक्ट्रिसिटी, प्राइमरी सेल, सेकेंडरी सेल, फिर अपन ने उनको कंबाइन किया. कंबाइन का करने के लिए क्या यूज किया मैंने, लॉ का, राइट. सो नाउ देखो यहां पे क्या हो रहा है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इन द सर्किट. तो यहां पे क्या बोल रहा है, ये क्या मूव करेगा, पॉजिटिव चार्ज, नहीं पॉजिटिव चार्ज तो वो घर के सेंटर में रहता है ना, तो वो तो बाहर नहीं आएगा. तो जब भी कुछ भी मूव करेगा तो वो खाली इलेक्ट्रॉन मूव करेगा वायर में, ठीक है. तो यहां पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन जा रहा है कहां से कहां, वाइट एरो शोज फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो करंट का डायरेक्शन क्या हुआ, करंट फ्लोज ऑपोजिट टू नेगेटिव. तो यहां पे क्या हो गया, करंट कहां से कहां जाएगा, कौन से टर्मिनल से कौन से टर्मिनल जाएगा, करंट तो फिर ऑपोजिट गया ना, तो यहां पे मैं लिख दूंगा करंट फ्लोज फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल टू नेगेटिव टर्मिनल, इसी रीजन से, ठीक है. करंट फ्लोज ऑपोजिट टू नेगेटिव चार्ज. नाउ लेट्स मूव ऑन. ओके, यू कैन सी हियर. Now, if you like this class, if you have enjoyed this class, you can press 1 in the comment section or you can press 2. So, we have something ODA application. You can go on the Play Store. So, what features we have special? Here, in YouTube live class, you can't talk with the teacher, but we have
ODA application where you can talk with the teacher. We have mic access, video access, and face-to-face interaction, and like live quiz. So here in the live quiz, you can earn coins. आपको coins मिलते हैं जो आपको gifts भी मिलेंगे, ठीक है? तो ये हमारा जैसे आप ballot start होगा app पे, अगर आपको लगता है C option है तो tick देंगे, correct answers देंगे तो आपको coins मिलेंगे. ये coins आप gifts के साथ redeem कर सकते हैं. एक water bottle है, एक earphones हैं, एक mobile phone है और एक speaker है, ठीक है? So here we have something as revision course, which is starting from 14th of December, जहाँ पे हम लोग पूरा syllabus करेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे आप सिर्फ 499 पे है, it's very cheap, so I hope everything is clear now, thank you very much guys, and see you in next class. If you have any doubt in basics of electricity, post in comment section. And what topic you want in next session, you can also post in the comment section. So bye bye guys, take care, see you in next class.